हेलो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ सर्दी जुकाम के लिए चाय। और यहाँ पे ले लूँगी मैं एक पैन में डाल दूँगी मैं एक मीडियम साइज गिलास पानी मैंने इसमें डाल दिया। अब डाल दूँगी दोस्तों मैं यहाँ पे 4 काली मिर्च, 2 डाल दूँगी दोस्तों मैं यहाँ पे हरी वाली इलायची, और ऐसे ऊपर से इसे थोड़ा सा तोड़ के डालूँगी ताकि जो इसका अंदर का हुआ इसमें अच्छे से टेस्ट आ जाए। अब डाल दूँगी मैं यहाँ पे 3 लौंग इस तरीके से। अब डालूंगी मैं दोस्तों यहाँ पे अदरक, जो मैंने पहले छिल लिया था फिर धो के कूट के रख दिया था वो। अब डाल दूंगी दोस्तों मैं यहाँ पे तुलसी के पत्ते 10-15, और ये भी मैंने धो के अच्छे से रख दिए थे, इसमें डाल दिया। तुलसी के पत्ते डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आएगा चाय में। अब डाल दूंगी मैं यहाँ पे चीनी 1 छोटी चम्मच। अब डाल दूंगी दोस्तों मैं यहाँ पे चाय की पत्ती बिल्कुल ही थोड़ा सा डालना दोस्तों, बिल्कुल थोड़ा सा, जैसे मैंने डाले, एकदम ज़्यादा नहीं डालना। अगर एकदम चाय की पत्ती ज़्यादा डालोगे तो ये चाय हमारी बिल्कुल कड़वी हो जाएगी। अब इसमें देखो अच्छे से उबाल आ गया, और इसे मैं तब तक पकाऊंगी जब तक ये 1 गिलास जो मैंने पानी डाला था एकदम आधा गिलास ना हो जाए, तब तक मैं इसे पकाऊंगी, ताकि जो मैंने इसमें इलायची, तुलसी के पत्ते, काली मिर्ची, लौंग ये डाल रखा है, इसका अच्छे से टेस्ट आ जाए। ये दोस्तों सर्दी जुकाम में बहुत ही अच्छी रेसिपी है, इसे आप एक बार घर पे आजमाना, इससे सर्दी जुकाम एकदम से ठीक हो जाती है। और आप इसे घर पे करना, ये चीज़ें हमारी घर पे ही मिल जाती हैं। तुलसी के पत्ते भी आपके घर में ही होंगे, तो इसे आप घर पे ट्राई कर सकते हो। आजकल मौसम चेंज हो रहा है तो इसलिए सर्दी जुकाम हो जाती है, तो आप इस नुस्खे को ज़रूर घर पे आजमाना। देखो दोस्तों इस तरीके से देखो। अब मेरा इसमें ये जो हरी वाली इलायची है, अदरक है, तुलसी का पत्ता है, जो भी चीज़ें मैंने इसमें डाल रखी है, इसका अच्छे से इसमें टेस्ट आ जाएगा। तब तक इसको अच्छे से उबालते रहना है। ऐसे नहीं कि आपने गैस में रखी और थोड़ा सा पकाया और हो गया, ऐसे नहीं करना। अच्छे से फिर मैं यहाँ पे लेती हूँ 1 गिलास, अब इसे करती हूँ मैं सर्व। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना, और दोस्तों मुझे कमेंट में ज़रूर लिखना कि आपको मेरी ये चाय वाली रेसिपी कैसी लगी। और दोस्तों आप भी अपने घर में इसे ट्राई करना, ये सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही अच्छी रेसिपी है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी है दोस्तों, आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देखना। ओके दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर दोस्तों।